खुदा का वास्ता आप बकरी फार्म शुरू ना करें जब तक आपको इन चंद बातों का पता ना हो। देखें, बकरी जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और जितने भी अम्बिया आए हैं ये इनकी सुन्नत रही है। उन्होंने बकरियां चराई हैं और इन पर ही अपने घर का जो है वो गुजारा किया है। लेकिन आजकल के दौर को अगर उस दौर के साथ कंपैरिजन किया जाए तो आजकल के दौर में भाई चराई बिल्कुल नहीं। जो लोग कहते हैं कि बाहर जो है बकरियों को चरा लेना चाहिए, भाई हर किसान जो है समझ लें आपका दुश्मन है और आज का किसान डॉन है। अगर आप बाहर जाएंगे आप तो उनके जो है एक खाले पर छलांग नहीं लगा सकते, तो आपने उनके दरख्त क्या काटने हैं, घुसने नहीं देंगे आपको अपनी ज़मीनों में। तो इस वजह से अगर आपने बकरी फार्म स्टार्ट करना है तो बराए मेहरबानी आप अपना कोई ठेके पर ज़मीन लें। कम से कम 1 एकड़ ज़मीन होनी चाहिए, आपके पास 30 बकरियों के लिए इनफ है। और उसमें आप जो है एक 4 कनाल के अंदर जो है आप उसमें चारा वगैरह लगाएं अलग अलग किस्मों के, और 4 कनाल के अंदर आप गंदम लगाएं और गंदम जो काट कर आप सेल करेंगे वो आपका खर्चा निकल जाएगा और बकरी आपकी फ्री में पाल जाएगी। दूसरा, कुछ लोग कहते हैं कि बकरियों से है 10 बकरियां लें और लाखों रुपए जो हैं वो कमाएं। देखें भाईजान, लाखों रुपए इनसे बिल्कुल भी कमाया नहीं जा सकता जब तक आपके पास अल्टरनेट कोई कारोबार नहीं है। आप उस वक्त तक बकरियों को पाल नहीं सकते हैं, क्योंकि बकरियां डेली वेजेस पर आपको कुछ नहीं देती हैं। ये सीज़न में ही सेल होनी होती हैं। अगर इनके बच्चे हैं तो वो आपने सीज़न पर ही बेचने हैं। कम से कम 8 या 10 माह के होंगे, उनका कोई गोश्त 10-12 केजी होगा तो 12 केजी के हिसाब से आपको जितने पैसे बनेंगे 24,000 या 22,000 इतने का बच्चा आपका सेल होना है। अगर आप कहें कि इससे ज़्यादा, तो इससे ज़्यादा कभी भी नहीं सेल होना है आप। लेकिन कुछ यूट्यूबर की वीडियोस लोग देख देख कर इससे इंस्पायर हो जाते हैं कि चलो 40-50 हज़ार का हम भी बेच लेंगे। भाई 1% भी ग्राहक नहीं है, जो फंस जाता है वो फंस जाता है। इस वजह से आप लोगों ने पहले अपना माइंड बना कर रखना है कि आपने बकरी जो है वो गोश्त के हिसाब से लेनी है। अगर आपको बकरी ख़रीदनी नहीं आती है तो आप अपने साथ किसी कारीगर को लेकर जाएं, उसको वज़न के हिसाब से लें और कोशिश करें कि आपको ख़ुद को भी वज़न डालना आना चाहिए। बेशक आप 5-10 दिन किसी के साथ लगा लें। दूसरी बात, आपको इनकी बीमारियों के बारे में इल्म होना चाहिए। तीसरी बात, आपके पास शेड होना चाहिए। अगर आपके पास ये तमाम चीज़ें नहीं हैं तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते हो। तो इस वजह से इन बातों पर आपने ध्यान देना है। आप इधर उधर की बातों पर ध्यान ना दें, अपने काम की तरफ फोकस रखें। और अगर आपने वाकई सुन्नत समझकर बकरी आप पाल रहे हैं तो अच्छी बात है और इंशाल्लाह आपको नफ़ा भी हासिल होगा। तो बजाय आप किसी यूट्यूबर की वीडियो देखें और वो आपको सींग या कान दिखा कर आपको इंस्पायर कर रहा हो, तो इंस्पायर होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक अच्छा ब्रीडर लें, बेशक काटू बकरियां ले लें। 1 साल के बाद जो है उनकी पट्ठें वगैरह आएंगी और फिर आप उनको मेट करवाएं तो आपके लिए ये जो है अच्छा रिज़ल्ट साबित होगा और आप जिस तरह की बकरियां आइडियल चाहते हैं उस तरह की बन जाएंगी। तो कभी कहते हैं जी कोई जो दाने पानी बेचने वाले हैं वो अपना कह रहे हैं कि मतलब आप ये फीड खिलाएं, आपको कोई एक्स्ट्रा चारा खिलाने की ज़रूरत नहीं। शाम के वक्त थोड़े बहुत दाने डाल दिया करें और मुख्तलिफ़ किस्म के कनाल यानी कि आप 1 एकड़ लेंगे तो 4 कनाल के अंदर आप मुख्तलिफ़ किस्म के चारा जात जो हैं वो काश्त करें और वो अपनी बकरियों को खिलाएँ। बकरी वो जो मुफ्त में जो आपकी पले। अगर आप चारा बाज़ार से ख़रीद कर आप बकरियों को खिलाएँगे तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते, छोड़ जाएंगे आप। बहुत एक्सपेंसिव है ये, तो घरों के घर खा जाती हैं। अगर चराई की बात करें बाहर चराने के लिए, तो बाहर चराने के लिए आजकल सर्दियों के सीज़न में क्या होगा कम से कम। और दूसरा, ज़मींदार जो है स्प्रे वगैरह बहुत ज़्यादा डालते हैं। आप
अगर सर्दियों में चराते हो तो सर्दियों वाली जो खुराक है उसके अंदर पानी बहुत ज़्यादा होता है। पानी बहुत ज़्यादा, बकरी जो पानी मिले ज़्यादा खुराक खाएगी तो वो उसको लूज़ मोशन हो जाएंगे, हज़म ही नहीं कर सकेगी। तो उम्मीद मैं करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफ़िज़।